हॉनर ने भारत में पैड X9 टैब लॉन्च कर दिया है। इसके खास फीचर्स की बात की जाए तो हॉनर पैड X9 में बड़ा डिस्प्ले मिलता है। 4 GB रैम और 128 GB स्टोरेज के एकमात्र वेरिएंट में लॉन्च किया गया है। हॉनर पैड X8 की तुलना में इसमें सुधार किए गए हैं। इस टैबलेट में 11.5 इंच डिस्प्ले, 2000x1200 पिक्सल रेजोल्यूशन, 120 Hz रिफ्रेश रेट और 400 निट्स पीक ब्राइटनेस लेवल है। यह एंड्रॉइड 13 बेस्ड मैजिक UI 7.1 पर चलता है। इसमें ऑक्टा-कोर क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 695 प्रोसेसर दिया गया है। हॉनर पैड X9 में 5 मेगापिक्सल का रियर कैमरा और 5 मेगापिक्सल का फ्रंट सेंसर दिया गया है। इसकी साथ 250 mAh की बैटरी है जो कि 22 वाट फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट करती है।